In this video, we are going to discuss about holozoic nutrition. So, holozoic nutrition is a method of nutrition that involves the ingestion of liquid or solid organic material, digestion, absorption, and assimilation of it to utilize it. That is, holozoic nutrition involves intake of liquid or solid material, then digestion of that material, absorption of substance from that material, and assimilation of it to get energy from it. Next topic is nutrition in amoeba. Now this is the diagram of amoeba. As amoeba is a unicellular omnivore organism that does not possess specialized organ for the process of nutrition. So in case of amoeba also holozoic nutrition takes place. ठीक है, holozoic में भी हमने discuss किए थे, चार step होते हैं, ingestion, digestion, absorption, assimilation and egestion. In A part, amoeba is there and food particles are outside the body of amoeba. When it come in contact with the body of amoeba, it form a finger-like projection pseudopodia. आप second B part में देख सकते हैं, pseudopodia food को cover कर देता है. C part में it will form a vacuole, food vacuole, ठीक है. Now digestion in amoeba is intracellular in nature. That is, it takes place inside the food vacuole. Now in food vacuole, complex food breaks into small soluble molecule. Okay? Soluble molecule is then absorbed and this process is called absorption, which is also takes place inside the vacuole. Next, the absorbed food is further assimilated by amoeba to derive energy for growth. After assimilation, the undigested food material is removed by cell membrane, which ruptures suddenly at any place. So, cell membrane है, वो किसी भी place पे rupture हो जाएगी, break कर जाएगी, and eliminate out the undigested food. Now, this throwing out of undigested food is called egestion. So, this is the whole process of digestion in amoeba. ये आपने diagram अच्छे से practice करना है और इसके चारों step learn करने हैं. नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स. सो सबसे फर्स्ट स्टेप है इंजेशन ऑफ फूड, दैट इज इनटेक ऑफ फूड. इट इज टेक्स प्लेस थ्रू माउथ. ठीक है, आप डायग्राम में देख सकते हैं. सो थ्रू माउथ इनटेक ऑफ फूड टेक्स प्लेस. अब माउथ में थ्री मेजर पार्ट्स हैं, टीथ, टंग एंड स्लाइवरी ग्लैंड्स. हर एक पार्ट का अपना एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है. ठीक है, teeth helps in grinding of food or we can say chewing of food. Tongue help karti hai rolling of food or we can say tasting of food. Saath hi saath push down the food or swelling of the food. So, ye teen major function huye tongue ke. Ab next important gland hai salivary gland. Salivary gland secrete karta hai saliva, theek hai, aur mucus jise hum kehte hain, saliva and mucus. अब स्लाइवा का मेजर फंक्शन है, इट कंटेन एन एंजाइम नोन एज स्लाइवरी अमाइलेज. ठीक है, सो स्लाइवरी ग्लैंड सिक्रीट स्लाइवा विच कंटेन स्लाइवरी अमाइलेज. अब इनका फंक्शन है स्टार्च को, हम कोई भी फूड लेते हैं वो स्टार्च फॉर्म में है, उसको कन्वर्ट कर देता है ये शुगर में. तो स्लाइवरी अमाइलेज कन्वर्ट स्टार्च इंटू शुगर. सो ये स्लाइवरी ग्लैंड्स सिक्रीट करते हैं स्लाइवा एंड म्यूकस जो कन्वर्ट करता है स्टार्च को शुगर. नाउ नेक्स्ट स्टेप, फूड मूव इनटू ईसोफेगस. नाउ व्हाट इज द रोल ऑफ ईसोफेगस? इट इज टेकिंग फूड फ्रॉम माउथ टू स्टमक. जैसे आप डायग्राम में देख सकते हैं, माउथ और स्टमक के बीच की जो पाइप जिसे हम कह सकते हैं, इट इज एन ईसोफेगस, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो है. सो हाउ इट मूव फूड फ्रॉम माउथ टू स्टमक? दैट इज बाय peristaltic movement. So peristaltic movement is contraction and expansion of muscles of esophagus. ठीक है, जैसे आप डायग्राम में देख रहे हैं, जैसे ही फूड एंटर करेगा ईसोफेगस में, सो रेगुलर कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन से फूड आगे मूव करेगा. सो ईसोफेगस से फूड एंटर किया स्टमक में. जैसे माउथ में स्लाइवरी ग्लैंड होते हैं, स्टमक में गैस्ट्रिक ग्लैंड आर प्रेजेंट. अब गैस्ट्रिक ग्लैंड सिक्रीट करते हैं गैस्ट्रिक जूस. ठीक है,
जूस में तीन मेजर जूस हैं, दैट इज पेप्सिन, HCl एंड द म्यूकस लाइनिंग. अब तीनों के ही अपने मेजर रोल हैं. पेप्सिन इज द एंजाइम विच ब्रेक्स डाउन द प्रोटीन, सो इट ब्रेक्स डाउन द प्रोटीन. ठीक है, सिमिलरली HCl इज प्रोवाइडिंग द एसिडिक मीडियम टू द फूड. फूड के ब्रेकेज के लिए हम एसिडिक मीडियम जो मिलता है वो HCl से मिलता है. सो HCl इज प्रोवाइडिंग एसिडिक मीडियम. देन म्यूकस, म्यूकस सिक्रीशन है वो प्रोटेक्ट करेगी इनर लाइनिंग ऑफ स्टमक. ठीक है, अगर म्यूकस सिक्रीट नहीं होगा तो HCl डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आ जाएगा स्टमक लाइनिंग से एंड इट कॉजेज अल्सर, जो हाइपर एसिडिटी के केस में हो जाता है. सो म्यूकस इज द प्रोटेक्टिव कवरिंग विच प्रोटेक्ट्स द इनर लाइनिंग ऑफ स्टमक. सो गैस्ट्रिक जूस तीन मेजर जूसेस सिक्रीट करता है, पेप्सिन विच इज एन एंजाइम विच ब्रेक डाउन प्रोटीन, HCl विच प्रोवाइड एसिडिक मीडियम टू द फूड, एंड म्यूकस प्रोटेक्ट द लाइनिंग ऑफ स्टमक टू कम इन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट विद एसिड. अब यहाँ पे क्वेश्चन अलग से बनता है जो CBSE एग्जाम में पूछा जाता है कि नेम द पोजिशन वेयर प्रोटीन इज फर्स्ट ब्रोकन डाउन. तो फर्स्ट प्लेस जहाँ पे प्रोटीन्स ब्रोकन डाउन होते हैं वो है स्टमक, वेयर पेप्सिन ब्रेक्स प्रोटीन. अब आप डायग्राम में देख सकते हैं, फूड फ्रॉम स्टमक रीचेज द स्मॉल इंटेस्टाइन. ठीक है, अब यहाँ पे तीन मेजर प्रोसेस होंगे. आप डायग्राम में ही जैसे देख सकते हैं, देयर इज अ पेनक्रियास और लीवर है जो अपनी सिक्रीशन स्मॉल इंटेस्टाइन में सेंड करते हैं. देन सेकेंड पॉइंट, जो स्मॉल इंटेस्टाइन में हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जिनको हम विलाय बोलते हैं. एंड द थर्ड पॉइंट, स्मॉल इंटेस्टाइन में अपने एंजाइम जो हैं, दैट इज इंटेस्टाइनल एंजाइम, उनके एक अलग फंक्शन है. फूड फ्रॉम स्टमक रीचेज द स्मॉल इंटेस्टाइन वेयर intestinal enzyme are present. Now these enzymes convert carbohydrates into glucose. So first point is these enzyme converts carbohydrate into glucose. Then it break down proteins into amino acids and fats. Fats are also converted by these intestinal enzyme into fatty acid and glycerol. ठीक है, तो ये major point है that intestinal enzymes convert these three things: carbohydrates into glucose, proteins into amino acids, fats into fatty acids, और ये सभी small intestine में हो रहा है. अब आप डायग्राम में देख सकते हैं कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो हाईली कॉइल्ड लाइक स्ट्रक्चर है, इसी में विलाय प्रेजेंट होते हैं, दैट इज हेयर लाइक प्रोजेक्शन. नाउ दिस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन हेल्प्स इन एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड इनटू ब्लड. वो सरफेस एरिया इंक्रीज कर देते हैं. ठीक है, तो फूड का जितना भी एब्जॉर्प्शन है, एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड जितना भी होगा ब्लड में, वो इन्हीं के थ्रू होगा. सो यहाँ एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि व्हाट इज द रोल ऑफ विलाय, दैट विलाय इंक्रीज द सरफेस एरिया एंड हेंस हेल्प इन एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड इनटू द ब्लड. एंड स्मॉल इंटेस्टाइन रिसीव करता है वेरियस सिक्रीशन फ्रॉम डिफरेंट ग्लैंड्स. वन इज द ग्लैंड इज लीवर, अदर वन इज द पेनक्रियास. ठीक है, तो ये अपनी सारी सिक्रीशन को स्मॉल इंटेस्टाइन में सिक्रीट करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, लीवर gives bile juices, वो secrete करता है bile juice. Similarly, pancreas जो secrete करता है, that is pancreatic juice. Now the next question is, what is the role of bile juice? So bile juice convert large fat globules, जो fat के globules होते हैं large, उनको emulsify कर देता है, break कर देता है into small fat globules. पेनक्रियास सिक्रीट करता है टू मेजर पेनक्रेटिक जूस, टू मेजर एंजाइम्स, वन इज द ट्रिप्सिन एंड अदर वन इज लाइपेज.
ठीक है, वर्ड ही अपने आप बता रहे हैं, वन इज ट्रिप्सिन, जैसे पेप्सिन था तो ट्रिप्सिन, यहाँ पे ट्रिप्सिन का काम है प्रोटीन्स को ब्रेक करना पेप्टोन्स में, प्रोटीन्स इज ब्रोकन डाउन इनटू पेप्टोन्स, ठीक है, ट्रिप्सिन विच इज सिक्रेटेड बाय पेनक्रियाटिक जूस. नाउ नेक्स्ट वन इज अ लाइपेज विच कन्वर्ट फैट्स इनटू, लाइप वर्ड आया, फैट्स इनटू लिपिड्स, इसी से लिपिड्स बन जाएगा, ठीक है. सो स्मॉल इंटेस्टाइन रिसीव सिक्रीशन फ्रॉम टू मेजर ग्लैंड्स, लीवर एंड पेनक्रियास. लीवर सिक्रीट्स बाइल जूस विच कन्वर्ट फैट ग्लोब्यूल्स इनटू स्मॉलर ग्लोब्यूल्स, इमल्सिफाई कर देता है उनको स्मॉलर पोर्शन में. सिमिलरली पेनक्रियास सिक्रीट करता है पेनक्रियाटिक जूस, टू टाइप, दैट इज वन इज ट्रिप्सिन एंड लाइपेज. ट्रिप्सिन कन्वर्ट प्रोटीन इनटू पेप्टोन्स एंड लाइपेज कन्वर्ट फैट्स इनटू लिपिड्स. So after small intestine, food reaches the large intestine where it absorbs excess of water. Jitna bhi excess of water hai food material mein usko absorb kar liya jayega. And rest of the waste material is removed from the body by anus. Ab hum ek pura recap kar lete hain.